प्रदेश भर में कुत्ते काटने की घटना लगातार बढ़ती ही जा रही। ऐसे में एक घटना लखनऊ के हजरतगंज स्थित साहू सिनेमा हॉल के बाहर की है, जहां नगर निगम की लापरवाही के चलते एक मासूम बच्चे को कुत्ते ने काट लिया। मासूम के पैर पर कुत्ते के 2 दांतों के निशान देखे जा सकते हैं। मासूम का रो रो कर बुरा हाल हो गया। ऐसे में सवाल यह उठता है कि नगर निगम कब तक मुख्यमंत्री के आदेशों को दरकिनार करेगा और कब तक आवारा जानवर सड़कों पर लोगों को निशाना बनाते रहेंगे। देखे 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 तो